और आज हम निकले हैं पीरपुर डुंडा में हैं गंगा भागीरथी जल बढ़ाओ अभियान को लेकर के आज जो हमारा सर्वे चल रहा है। जब हम डुंडा पीरपुर में पहुंचते हैं घाट के पास, शानदार घाट का निर्माण देखने के बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो जिस बगल में हमें एक और निर्माण मिलता है, आप देखेंगे एक अधूरा निर्माण। आप मेरे बाईं तरफ देखेंगे बिल्कुल एक इतना बड़ा पानी का तालाब सा है कि मानो यदि कोई यहाँ से गिर जाता है तो शायद बचना भी नामुमकिन है। और ऐसे बताया जा रहा है कि कुछ महीनों पहले यहाँ से एक बंदा गिर गया था और उसकी लाश काफ़ी दिनों बाद साइड में मिली। इसका मतलब, और ये भी यहाँ विभिन्न सूत्रों से पता लगा है कि ठेकेदार ने काम अभी पूरा नहीं किया है, काम रुका हुआ है। बिल्कुल साइड में कोई सेफ्टी वॉल नहीं है। यदि किसी का बिल्कुल पैर फिसलता है, जाके सीधे पहुंचता है, काफ़ी 50 फीट ऊपर से सीधे नदी में जाके गिरता है। कोई सेफ्टी वॉल नहीं है। और आप इधर देखेंगे मेरे राइट साइड में, आगे बढ़ता हूँ, बिल्कुल बड़े बड़े पिलर खड़े कर दिए गए हैं बिल्कुल ऊंचाई पर, और ऊपर कार पार्किंग बना दी गई। क्या घाट के निर्माण के साथ साथ कार पार्किंग, क्या सरकार के जो प्रोजेक्ट है क्या उसमें शामिल है? आप देखिए बिल्कुल इतना बीच में गैप है कि यदि कोई गिर जाता है तो बचना शायद नामुमकिन है। क्या जो हमारे यहाँ पर जेई लोग हैं और जो सरकार है जिसको कस्टड करवा रही है, क्या यहाँ पर सेफ्टी वॉल नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल सख्त जरूरत है सेफ्टी वॉल की। और ये जो पार्किंग बना दिया गया है, क्या ये ठेकेदार के कहने पे बना दिया गया या जनता के कहने पर बना दिया गया है? ये सरकार के मैप में शामिल है। ये देखते हैं, आगे चल के इसकी इंक्वायरी करते हैं, पता लगता है। और देखते हैं कुछ लोग यहाँ पर आ रहे हैं, एक मेरे साथ बाइक पर आ रहे हैं, जरा से पूछते हैं क्या नाम है जी आपका? आप इस बारे में क्या जानते हैं? कब से ये यहाँ पर पार्किंग बना हुआ है? 5-6 महीने हो गए। काम कब से यहाँ पर रुका हुआ है? क्या काम? 1.5 महीना लगभग हो गया। 1.5 महीना हो गया काम रुका हुआ है। क्या ये जो साइड में आप देख रहे खुला है, कुछ कहेंगे आप इस बारे में? बहुत ही खाई है यहाँ पे, बिल्कुल सीधी खाई है, बिल्कुल नदी की। राइट। अगर कोई गिर गया तो बचना मुश्किल है। राइट। और यहाँ गिरा भी है एक आदमी। राइट। गर्मियों में गिरा है। राइट। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक आदमी यहाँ पर गर्मियों में गिरा भी है और शायद सख्त जरूरत है यहाँ पर ये दीवार की, सेफ्टी वॉल की। और बिल्कुल यशपाल बिष्ट के साथ, यशपाल बिष्ट कैमरामैन के साथ महेश भोगड़ा, एबीएस न्यूज़ ग्रुप के लिए फ्रॉम उत्तरकाशी उत्तराखंड से।